जैसे ही वुड पैकर अपना सिर पेड़ पर मारता है तो अंदर से उसका पूरा दिमाग हिल जाता है। 1400 जी फोर्स खोपड़ी पर लगता है, बावजूद इसके उसे कुछ नहीं होता, क्योंकि एक तो वुड पैकर का भेजा छोटा होता है जिससे भेजे पर ओवरऑल स्ट्रेस कम लगता है। ऊपर से उसकी हायोइड बोन पूरे स्कल को लपेटकर एक सीट बेल्ट की तरह काम करती है। साथ ही स्कल के अंदर एक स्पंजी लेयर भी होती है जो इम्पैक्ट को एब्जॉर्ब करके दिमाग की रक्षा करती है, जिससे वुड पैकर पेड़ में छेद करके आराम से कीड़े खा लेता है।